गाइज़, आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में स्वागत है। और आज के इस वीडियो में आप सभी को मैं बताने वाला हूं कि अगर आपके यूट्यूब के एप्लीकेशन में किसी भी वीडियो को आप जो है वॉच करते हैं यानी कि देखते हैं, तो फ्रेंड्स वहां पे आपके फ़ोन में साउंड जो है वो नहीं बजता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा एंड तक वॉच करिए। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो गाइस चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों, कभी कभी इस तरीके से प्रॉब्लम आ जाता है, यूट्यूब के एप्लीकेशन में वीडियो वॉच करते हैं बट यहाँ पे साउंड जो है वो नहीं आता है। तो इसको फिक्स करने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले तो अपने फ़ोन में यूट्यूब एप्लीकेशन को प्ले स्टोर में जाके आपको अपडेट करना है। तो यहाँ पे यूट्यूब एप्लीकेशन को दोस्तों आपको अपडेट कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट करेंगे उसके बाद दोस्तों आपको अपने फ़ोन को एक बार रिबूट करना है, यानी कि रीसेट कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको सेटिंग्स में आना है और यहाँ पे आपको एप्लीकेशन का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन मिलता है, तो आप जो इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लीजिए। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यूट्यूब एप्लीकेशन को सर्च करना है। तो यहाँ पे जैसे ही आप यूट्यूब एप्लीकेशन को सर्च करेंगे तो वो जो है वो आ जाएगा, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और यहाँ पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको स्टोरेज का ऑप्शन मिलता है, तो आप जो है यहाँ पे क्लिक कर लीजिए। और यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरीके से नया पेज ओपन हो जाता है और यहाँ पे लिखा हुआ रहता है कैचे करके। तो आपको इसका डाटा क्लियर कर देना है, यानी कि क्लियर कैचे कर देना है। क्लियर कैचे करने के बाद दोस्तों आपको कोई भी सेटिंग्स नहीं करनी है, बस आपको इस तरीके से जो भी मैं आपको बताया हूँ इस वीडियो में, जो भी ट्रिक्स मैं आपको बताया हूँ उसको आपको अपने फ़ोन में अप्लाई करना है, फिर आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो इस तरीके से आप सभी लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।